भेज दियो। So hello guys, this is your boy Ride Hard and you're watching to Ride Hard Tube. So guys, जैसे कि आपको पता है आज साल का लास्ट डे है, तो मैं राइड हार्ड आपको अपनी तरफ से विश करना चाहता हूँ कि यार ये जो नया साल आ रहा है ये सब आपकी लाइफ में खुशियाँ लेकर आए, आपकी फैमिली को बहुत खुशियाँ दे। अगर किसी का कोई काम नहीं बना है तो वो भाई नेक्स्ट ईयर पक्का बन जाए और श्योरिटी से बने। तो गाइज़ इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं अगले साल, मतलब कि अगली न्यू वीडियो में। तो दिस इज़ राइट हार्ड साइनिंग ऑफ, टिल देन बाय, हैप्पी न्यू ईयर एंड टेक केयर, बाय, पीस।